भाई तू पढ़ाई कर रहा है, लाइट नहीं बंद कर रहा। अभी थोड़ी पढ़ाई कर रहा हूँ। मैं सो रही हूँ, ठीक है, मुझे डिस्टर्ब मत कर रही हो, ठीक है। लगता है बहन बीमार है, पानी नहीं आता इसके लिए। ये ले बहन, पानी पी ले। क्या हो रहा है? अरे ये क्या हो रहा है?